वेलकम टू माई चैनल अनबॉक्स एवरीथिंग। आज हम लोग सिंगर का एक मोटर मिक्सर अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं जो मैंने फ्लिपकार्ट से ख़रीदा है। इसका मुझे पड़ा है 1230। इसके मैंने 60 कॉइन्स भी ऐड किए हैं, तो सॉरी फॉर द लेट अनबॉक्सिंग। एक्चुअली हम जिस दिन लाए थे उस दिन ही वैसे रख दिए थे, उसके बाद मैंने अनबॉक्सिंग किया। और ये हमारा बिल है। ये मेरी सिस्टर खोल रही है पैकेट को, हम वीडियो कर रहे हैं। मेरा ट्राइपॉड टूट चुका है, सो प्लीज़ थोड़ा मैनेज कर लीजिए आप लोग। ये हमारा बिल है, देख सकते हैं आप। और ये हमारा मिक्सर है। तो मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। इस तरह की बहुत सारी वीडियोस आप लोग को मिलेंगी अनबॉक्स एवरीथिंग की, ताकि मैं जो परचेस कर सकूं आप लोग को शेयर कर सकूं। तो ये है मिक्सर, आप देख सकते हैं। ये जार है, 3 जार मिला है। वैसे 2 जार भी था तो मैंने नहीं लिया, तो 3 जार वाला ऑप्शन ही चूज़ किया। ये हमारा जार है और ये हमारा मोटर है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। थैंक यू।